सोनाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर सोनाल जी, आपको दिल से चाहने वाले ने आपको याद किया है। कृपया करके आप अपना जल्दी से फोन उठाइए और ढेर सारी अपने दिल की उनसे बातें कीजिए। मिस्टर सोनाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। सोनाल जी जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट जाएगा।